हेलो गाइस, कैसे हो आप सब लोग। मैंने ऑर्डर किया था ये स्पिन बाइक और वो उधर है वॉक पैड अपना। स्पिन बाइक ये हम लोग इंस्टॉल कर रहे हैं। आप देख सकते हैं हमारा छोटा मिस्त्री। इधर आओ मिस्त्री। इंस्टॉलेशन के लिए मैंने इसे बुलाया है। ये इंस्टॉल कर रहा है, बहुत मेहनत कर रहा है तब से। हाय कह दो मिस्त्री। हाँ, बहुत मेहनत करता है ये देखिए, ये इंस्टॉल कर रहा है। ये आधे घंटे का काम ये 2 घंटे में करता है। अभी चला गया उधर खेलने के लिए गया है, ये फिर आगे फिर से आया ये पिछले आधे घंटे से यूनिट लगा रहा है ये, अब फिर जाएगा। ये देखो अभी ये क्या कर रहा है इधर से। ये देखिए रेंच लेकर टाइट कर रहा है अभी। वो मैकेनिक कब तक करोगे। ये देखिए, हाँ नहीं नहीं, टाइट करना है भाई साहब, लूज नहीं करना उसको। हाँ ये देखो इनका सारा मस्त। जल्दी करो भाई साहब, जल्दी करो। ये इनका चलता ही रहेगा।